ऐसी जगह में फार्मिंग की जा सकती है जहाँ पे वोल्केनोस फट रहे और बारिश ना होती हो। मैं बात कर रही हूँ स्पेन के लैंजारोट की, जहाँ पे फार्मर्स ने ऐसी ही एक जगह पे फार्मिंग को पॉसिबल करके दिखाया है। यहाँ की पूरी फार्मिंग लैंड 1700 के वोल्केनिक इरप्शंस के बाद वोल्केनिक ऐश से कवर हो गई थी। लेकिन फिर भी फार्मर्स नेचर के अगेंस्ट नहीं गए, बल्कि उन्होंने नेचर को समझा, उन्होंने ऐश को स्टडी किया और ऐश की मॉइस्चर रिटेनिंग प्रॉपर्टीज का यूज करके यहाँ पे ग्रेप्स की फार्मिंग स्टार्ट की। क्योंकि FAO के अकॉर्डिंग ये वोल्केनिक ऐश नॉर्मल सॉइल के मुकाबले मॉइस्चर को ज्यादा अच्छे से रिटेन कर सकती है। मतलब बिना नेचर के अगेंस्ट जाए नेचर के साथ ग्रो किया जा सकता है।